7:50 और मैं निकला था खतौली से। एक्चुअली खतौली एक छोटा सा टाउन है। टाउन मुजफ्फरनगर डिस्ट्रिक्ट के अंदर आता है, यूपी वेस्ट में है। और क्योंकि मैंने बताया ही आपको मैं धर्मशाला जा रहा हूँ, तो धर्मशाला में सुबह पहुँचूँगा। अभी यहाँ से ट्रेन मिलनी है, 6:30 बजे की ट्रेन है। और मेरे फ्रेंड्स मेरा वेट कर रहे हैं और मुजफ्फरनगर रेलवे स्टेशन। मिस्टर शाकिया, गौरव शाकिया मेरे साथ है। मिस्टर शाकिया को आप देख सकते हो, ही इज ऑल्सो कमिंग विद मी ऑन दिस ट्रिप। ट्रेन किस टाइम आने वाली? 7 बजे। तो ये ग्रुप अपने फ्रेंड से सबको, अरे इधर आओ सब। रक्षित माहेश्वरी और गौरांग कौशिक ये स्टेप पर जा रहे हैं। दिस इज आकर्षित वर्मा, दिस इज विशु भी हमारे साथ जा रहा है। आकर्षित बता दो आप कहाँ से हो? आई एम फ्रॉम शामली। ओके, दिस इज गौरांग कौशिक एंड you all know me. I am from Mirapur. ओके, दिस इज गौरव शाकिया। कहाँ से है? This is my legendary friend of my class. This is a legendary class. I am very excited. सुमित अपनी गर्लफ्रेंड के साथ बिजी है। ये सब हमारे ग्रुप में नहीं है, सॉरी। और ये पंकज हमें जो ड्रॉप करने के लिए आया है। और ट्रेन किस टाइम है? ट्रेन 6:50 और टाइम हुआ है 6:40। तो लगभग 10 मिनट है ट्रेन के लिए। हमें बहुत मजा आने वाला है और आपकी एक्साइटमेंट बहुत अच्छा है। अच्छा, आप बताइए आपको कैसा लग रहा है? एक्साइटमेंट कैसा है? मैंने 5 दिन की जिम छोड़ी, 5 दिन की जिम छोड़ के आ रहा है। और ये DSLR वाला, व्हाट इज योर नेम? हाय, क्या नेम है? राहुल है भाई। राहुल, हिंदी बोलता है, व्हाट इज योर नेम? हिंदी बोल। ट्रेन का टाइम हो चुका है और ट्रेन लगभग 5 से 10 मिनट में आने वाली है। स्टेटस चेक किया है। अनकंफर्टेबल सब फील कर रहा हूँ। मैं लगा हुआ हूँ। अभी ट्रेन चल रही है, लगभग 3 घंटे 3.5 घंटे हो चुके हैं और यहाँ पर शाकिर एक छोटी सी नींद ले चुका है। भाई का आईफोन, माय आईफोन, गरीब आदमी हूँ मैं। भाई जो गलती होगी वो माफ करियो, ठीक है? और इस ट्रेन में कभी सफर मत करियो। अरे नहीं, ट्रेन बढ़िया लगा। हाँ, इंट्रोडक्शन नहीं है हुआ है, ये है
साहब। चेयरमैन साहब। हाँ, चेयरमैन साहब। गौरव कुमार। गौरव चेयरमैन को अमीर बाप का लोटा बिगड़ा हुआ अगला लोटा। सुमित सुमित खबर और भाई सो रहे हैं, नींद आ रही है भाई को। और भाई ये यहाँ पर भी हमने के फ्रेंड का तो सफर अभी काफी लंबा है। सुबह 4 बजे ट्रेन पठानकोट पहुंची है। ऐसा कुछ अंदाजा माना जा रहा है, लेकिन यहाँ का इंडियन रेलवे है। लेकिन दोस्तों बाहर देखो धुंध बहुत है, बहुत धुंध। और धुंध दिखा, देखिए धुंध देखो, बहुत बाहर बहुत हो रहा है। तो ये अम्बाला छावनी रेलवे स्टेशन पहुंच गए हैं। हाँ यार, हम अंग्रेजी नहीं हम। और यहाँ के बाहर से कोई मोबाइल लेके चला जा रहा है तो सुमेर का मजा आ जाएगा। बस